way for my lecture. I will be in today's lecture, I will be talking about an important aspect or a technique which is commonly being used in the aspect of species identification and thereby eventually helping out in conservation of biodiversity. So, Karan, can I begin my presentation? Mr. Kaluram, can I? Yes, sir. Yes, sir. Is the screen visible? Can anyone acknowledge? Yes, sir. Okay. So, one yes, more sir. Clarification. Yes. Is the slide change ho rahi hai slide? Karan, slides change ho rahi hai ki nahi? Ek baar confirm kar do, then I'll cut. No, sir. Nahi ho rahi hai. Second slide. नहीं हो रही अभी नहीं नहीं हो रही ओके आई विल जस्ट ट्राई दिस वंस अगेन मैं कार्ड इतने सारे उन्हें दिखा रहे थे एक भी नहीं बटे अभी मतलब एक भी नहीं हुआ आपने जितने परिचित वाले जिनके नाम हमने वहां दिखाए थे लिस्ट में क्या स्लाइड अभी दिख रही है चेंज हो रही है ओके सर चेंज हो रही है जी सर ओके फाइन कुछ छोटा सा इश्यू आ रहा है स्लाइड्स फ्लिकर हो रही है ओके फाइन तो द टॉपिक व्हिच हैव इज माय कैमरा ऑन I think I did not turn on my camera. Yes, camera is on, mic is on. Fine. Let me begin. Okay, the topic which I have chosen for today's presentation is about DNA barcoding, the role of DNA barcoding in species identification and biodiversity conservation. Am I audible to everyone? Hello. Hello. Yes, sir. ऐसे जो प्लांट है जिसको हम इन्वेजिव स्पीशीज बोलते हैं इसमें एक स्लाइल है नेटिक सम इशू विद द स्लाइल
पार्क इंक्लूड, मतलब ऐसे जो नेचुरल हैबिटेट में कोई स्पेसीज को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, बट जो प्लांट से अगर वो प्लांट का कंपाउंड तैयार करते हैं तो यहाँ जो डाइवर्सिटी है वो अदर स्पेसीज की वो भी वहाँ मेंटेन हो सकती है। We will be talking about DNA barcode, role of DNA barcode in species identification and biodiversity conservation, as you all and the speaker me has quite aptly clarified and put up most of the arguments related to identification of species and importance of identification in the aspect of conserving biodiversity. This is basically as most of them might be aware that elementary unit for most of the physics or is basically a meter, and for chemists, yes, it can be an elementary unit, but the problem comes when we as a biologist ask an important question as to what is the elementary unit for a biologist. Koi student, biologists ke liye elementary unit is basically a species, and the problem comes when we try to define a species. There are multiple definitions for what a species is. Many groups have proposed a variety of definitions for a species, as to Ernest Mayr, as early as 1942, he was talking about species are considered as groups of actually or potentially interbreeding natural populations which are reproductively isolated from other such groups. Ed Wiley said species is a single lineage of ancestor-dependent populations which maintains its identity from other such lineages and which has its own evolutionary tendencies and historical fate. Alan Dupin says species is the most inconclusive population of individuals having potential for phenotypic cohesion from intrinsic cohesion mechanism. Species ke baare mein itne definitions hain, itne confusions hain, but in the end species hai kya? Species is just, species is what a good taxonomist says it is. Ek taxonomist keh dega ki ye animal ka ye species hai, usko hum believe karke chal dete, right? This is a picture, a taxonomist standing amongst his specimens, which are preserved in museums. The problem is who, which individual tells us what a species is. Basically, taxonomists, and how do they do it? Taxonomists follow a method called taxonomic keys. For every genus, every species, they have keys. Key characteristics which have been listed out. Based on those taxonomic key, they identify the species to the genus and the species by using morphological traits. This is an example, a picture of head of a worker, and measurements like this are taken, and these measurements are put into the keys, fed in keys, and the taxonomist will use these measures to identify species. The problem comes as to considering the huge diversity of life which exists on our planet Earth. It is estimated that there are 110 to 100 million species of organisms on this Earth, and of which only about 1.7 million species have been formally identified. Limitations to this phase of biodiversity. Basically, humans are limited in their ability to recognize and recall morphological variations. Imagine, can a single taxonomist be in a position to identify every insect species available on this planet? I think humanly it is not possible. Few taxonomists can even reliably identify a collection of 1,000 species, not beyond. So for every species, every order, every phyla, every family, you need to have specialists of taxonomists. Now, when you need so many taxonomists, specialists to identify almost 100 million species, it is not at all possible. So how do we complete the task of identifying the remaining species, let alone recognizing them once they are identified?
The simple solution which people have proposed is to create a genetic-based identification system termed as DNA barcode. As I was saying here, traditional methods have identified about, in the last 250 odd years, traditional methods have identified about 1.7 million species. And as in the last slide I was talking about, the estimates are more than 10 million species. There is a huge gap between identifying the species by traditional methods and the number of species which exist on a planet Earth. How do we do it? We need to find a shortcut. And this shortcut will be provided by a technology called DNA barcode. The DNA barcode is basically defined as a short standardized sequence enabling species discrimination in a large block of life. What is the DNA region which people use to create DNA barcodes? It is basically DNA regions, mostly from mitochondrial DNA in the case of animals, chloroplast DNA in the case of plants, and for fungi, it is sequences of genomic DNA regions. We will be addressing those list of barcode regions in the subsequent slides. Many different DNA barcode regions have been identified. As I said, for fungi, it is internally transcribed spacer region, which is used to create DNA barcodes. For plants, two genes have been specified to create DNA barcodes. One is the chloroplast gene RCL, and other is in chloroplast maturase K, the gene is MATK. However, in the case of animals, there is only one gene which has been defined or which has been suggested to be used in the case of DNA barcoding, which is CoI gene, which is nothing but a gene from mitochondrial genome, which is the mitochondrial cytochrome C oxidase unit. Now, you guys should be asking, why mitochondrial gene? Why not genomic genes? Why not any other gene? The reason is simple. Mitochondrial genome lacks introns. That's why we choose them. They have limited exposure to recombination. As you guys might be, recombination does not have the mitochondria. So the chance of variation generating variations will be very limited. Mitochondria inherited in the haploid mode. We do have cell primers which are robust. I will explain in the slide what. Yes. So, two. So what is the difference between mitochondrial and Can you turn down the mic, please? Universal primers do exist for identification of DNA sequences, and most importantly, hundreds of thousands of mitochondria exist within a cell. So when you isolate mitochondrial DNA, you get many more copies of mitochondrial cytochrome C oxidase gene in your cell, and that is why mitochondria is chosen for this. If you want to see this slide, there are two barcodes which you guys might be seeing. The one on my left is the universal product barcode. You might be very familiar. CB product pe aapko code dikhega. Change nahi ho rahi. Ye minute. Let me begin. Slide bandh ho gaya. एक बार और स्टार्ट कर रहा हूं स्लाइड चेंज आई कम बैक टू इट अगेन ऐसे चेंज करते चलूं करता हूं अभी चेंज हो रही है ना सो करंट इन दिस स्लाइड
राइट, अभी दिख रही है? अभी दिखाई दे रही है। ये क्या, ये बारकोड वाला स्लाइड नहीं दिख रही है ना? चेंज नहीं हुआ, मैं फुल स्लाइड पे आ चुका हूं पर अभी भी वही है। मैं इसको एक बार और रीस्टार्ट करता हूं लॉग इन। अब चेंज हो रही है करंट? शेयर तो की है। यू आर प्रेजेंट, आई एम प्रेजेंटिंग टू एवरीवन, क्लिक हियर। दिख रहा है राइट? अब चेंज हो रहा है? पिक्चर विच यू आर सीइंग, हाँ हाँ बताओ। अच्छा ओके ठीक है, मैं हिंदी बोली, मैं आ जाऊंगा, आई विल मैनेज। ओके सो आप लोगों को ये जो पिक्चर दिख रहा है मेरे लेफ्ट साइड में जो पिक्चर है विच इज ऑफ एन यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड, ये कोड आपने अक्सर देखा होगा हर प्रोडक्ट पे, ब्लैक एंड व्हाइट लाइंस। सिमिलरली जो मेरे राइट साइड में है एक, जिसमें चार कलर्स की लाइंस दिख रही है, वो है एक टिपिकल डीएनए बारकोड जो किसी पर्टिकुलर स्पीशीज के लिए जनरेट किया जाता है। और यही बारकोड बनाना हम आज के इस प्रेजेंटेशन में डिस्कस करेंगे कि हम इसको कैसे जनरेट कर सकते हैं और इस बारकोड से कैसे स्पीशीज को आइडेंटिफाई किया जा सकता है। जैसे आप ये प्रोडक्ट वाला बारकोड देखेंगे तो इस प्रोडक्ट वाले बारकोड में सभी में 10 यूनिक पोजीशंस, 10 यूनिक स्टेट्स मिलेंगे, यानी ब्लैक लाइंस रहेंगी, व्हाइट लाइंस रहेंगी और इसमें 12 डिस्टिंक्ट पोजीशंस मिलेंगे। बट डीएनए बारकोड में 4 यूनिक स्टेट्स मिलेंगे और 600 पोजीशंस मिलते हैं, क्योंकि 600 पोजीशंस उसके लिए, क्योंकि हम 600 न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस जनरेट करेंगे। डीएनए में आपको याद होगा डीएनए इज मेड अप ऑफ सवाल आएगा हम डीएनए बेस्ड आइडेंटिफिकेशन क्यों करें। हम मक्खी को यूं ही देख के बता देंगे कि ये मक्खी है, ये कीड़ा है, ये प्लांट है, ये वाले। But the reason is due to the huge biodiversity which exists on this earth, बहुत ज़्यादा चीज़ हैं। उनको identify करना आसान सा तरीका होता है जो globally हर animal species पे, हर living form पे apply किया जा सके। इसी कारण DNA based identification technique develop किया।
अब इसमें एक प्रॉब्लम और आएगी, आपके पास कौन सा सैंपल मटेरियल है, तभी आपके पास होल ऑर्गेनिज्म मिलेगा तभी तो हम इसको आइडेंटिफाई कर पाएंगे। अगर मक्खी का एक पैर तोड़ के आपको दे दूं तो उससे क्या आप उससे एक मक्खी को आइडेंटिफाई कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे, बिकॉज मॉर्फोलॉजिकल और ट्रेडिशनल टैक्सोनॉमी में पूरे होल ऑर्गेनिज्म को देखना जरूरी होता है, उस ऑर्गेनिज्म के की कैरेक्टर्स को ऑब्जर्व करना जरूरी होता है। एक प्रॉब्लम और आएगी स्पेसिफिकेशन में, मान लीजिए किसी सर्वे के लिए जा रहे हैं, किसी प्लांट पे आपको एक कोई अजीब सा दिखने वाला कोई कैटरपिलर देता है, तो आप उस कैटरपिलर को देख के क्या आप स्पीशीज आइडेंटिफाई कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। आपको मोस्ट टैक्सोनॉमिकल कीज एडल्ट लाइफ फॉर्म्स के लिए एग्जिस्ट करते हैं। तो ये सारे प्रॉब्लम्स हैं, ये सारे प्रॉब्लम्स को ओवरकम करने के लिए कहीं ना कहीं डीएनए बारकोडिंग विल हेल्प। जैसे ये इस स्लाइड में मैं बताना चाह रहा हूँ आपको कि विजुअल क्लासिफिकेशन से अगर आपके पास कैटरपिलर है तो मल्टीपल टाइप्स लेंगे, उससे आप नहीं आइडेंटिफाई कर पाएंगे, आपको एडल्ट चाहिए रहेगा। बट क्या हम किसी मछली की मीट पीस को दे दें उसको आइडेंटिफाई कर पाएंगे कौन सी मछली का है? नहीं कर पाएंगे। दैट इज डीएनए बार कोडिंग इज बीइंग डेवलप। व्हाट इज डीएनए बार कोड? इट इज यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड में 11 वेरिएबल पोजीशन से 10 पॉसिबल नंबर से, बट इन द केस ऑफ डीएनए बार कोड यू हैव वेरी मेनी पोजीशंस। तो यहां पे डीएनए सीक्वेंस को यूनिक सीक्वेंस आइडेंटिफायर के तौर पे यूज किया जाता है। सो आइडियली ये मान के चलते हैं कि वो डीएनए सीक्वेंस में जो वेरिएशन है वो वांटेड वेरिएशन है। इस पिक्चर में एक एग्जांपल दिया गया है, हनीबी का डीएनए बार कोड है जो कि ये दिखाया गया है आपको। यहाँ पे आपको सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड दिख रहे हैं, बीच में जिसको दिखाया है ट्रिपलेट ऑफ साइटोसिंस, डबलेट ऑफ साइटोसिंस, बीच में एक थायमिन है, इधर एंड पे एक थायमिन है, एक एडेनाइन। ये सारा कहाँ शुरू हुआ? दी क्रिएटिंग डीएनए बारकोड्स फॉर ऑल द एग्जिस्टिंग स्पीशीज ऑन द प्लैनेट बिगन in an institute in Canada, which is Biodiversity Institute of Ontario. यहाँ से पूरा DNA barcoding technology इसको use करने का काम शुरू हुआ था। ये this institute is one of the largest institute on this planet Earth, which is undertaking the DNA barcoding of life in on our planet. अब इसको करेंगे कैसे? करेंगे तरीके ये है, very simple। पहले आपके पास एक स्पेसिमन रहेगा, उस स्पेसिमन के बारे में जो डेटा मिलेगा उस डेटा को आप रखेंगे, उसको डॉक्यूमेंट करके रखेंगे। जो स्पेसिमन मिला है उस स्पेसिमन का एक डेटाबेस एंटर किया जा सके, डेटा कलेक्शन की पॉइंट कहां से लिया वो सब भी उसमें एंटर कर लेंगे। फिर आप क्या करेंगे कि जो स्पेसिमन है उस स्पेसिमन का एक छोटा सा टिश्यू लेके उसकी डीएनए एक्सट्रैक्ट करेंगे, उसका पीसर करेंगे। ये सारी टेक्निक्स को मैं ग्रेजुअली एक्सप्लेन करते हुए चलूंगा। आप उसका पीसीआर करेंगे, फिर उसका सीक्वेंस करेंगे। आपको याद हो माइटोकॉन्ड्रियल जीन साइटोक्रोम ऑक्सीज के बारे में बात कर रहा था, सिर्फ उसको सीक्वेंस किया जाएगा। और जब डीएनए सीक्वेंस जनरेट हो जाएगा उस डीएनए सीक्वेंस को आप एक इस एक पोर्टल है, एक डेटाबेस है, उसमें आप फीड करेंगे तो पोर्टल से वो आपको सीक्वेंस की बेसिस पे स्पीशीज को आइडेंटिफाई करके देगा, अगर उसमें वो इंफॉर्मेशन फीड की गई होगी तो। तो ऐसे सिंपल वे काम करता है। पहला स्टेप क्या रहेगा डीएनए बारकोडिंग? फर्स्ट स्टेप है, हमने जो टिश्यू सैंपल लिया था उस सैंपल से डीएनए एक्सट्रैक्ट करेंगे, डीएनए निकालेंगे। और डीएनए निकालने के लिए उस टिश्यू सैंपल में कुछ केमिकल्स डाले जाते हैं। वो केमिकल्स क्या करेंगे, सेल के पूरे स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब कर देंगे, उसके मेम्ब्रेन को ब्रेक कर देंगे, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को ब्रेक कर देंगे, उसको ब्रेक करने के बाद प्रोटीन डिग्रेड कर देंगे, उसके बाद डीएनए उसमें से रिलीज होंगे। उस डीएनए को कॉकटेल से ब्रेक डाउन करने के बाद कनाडा के इंस्टीट्यूट में क्या करते हैं, उनके पास रोबोटिक मशीन से तो सैंपल को इस मशीन को दे देते हैं, ये मशीन डीएनए को ट्रैक करेगी।
आप लोगों को याद हो कोविड डायग्नोसिस में ऑटोमेटेड आरएनए एक्सट्रैक्शन मशीनें लगी थी जितने भी कोविड सेंटर्स थे। अगर एक एक सैंपल का कोविड डीएनए कोविड आरएनए निकाल के डायग्नोसिस का, क्या आज के समय में वो पॉसिबल था? यहाँ पे हमको बिलियंस ऑफ सैंपल्स का डेली डायग्नोस्टिक्स करनी थी, एक एक डायग्नोस्टिक सेंटर में 10 सैंपल्स की डायग्नोस्टिक चलती थी, वो रोबोटिक्स के बिना नहीं हो पाती। तो डीएनए एक्सट्रैक्ट ये कर दे, अगला स्टेप जो रीजन जो माइटोकॉन्ड्रियल जीन को आई रीजन था उसको एम्प्लीफाई करना होता है, उस पर्टिकुलर रीजन का एक पीसीआर किया जाएगा। ये लाइट से 3 पीसीआर मशीन रखी हुई है जिनको थर्मल साइकर्स कहते हैं। इन मशीन के अंदर कुछ स्पेसिफिक एंजाइम्स प्राइमर और पर्टिकुलर टेम्परेचर देंगे तो डीएनए इसमें एम्प्लीफाई हो जाएगी। अब पीसीआर तो कर लिया, पीसीआर के बाद हमारी डीएनए एम्प्लीफाई हुई है कि नहीं ये तो हमें नहीं पता, तो उसको चेक करने के लिए इलेक्ट्रोफोरेसिस की जाती है। उस इलेक्ट्रोफोरेसिस में आपको कुछ ऐसा दिखेगा, ये है एक एक डीएनए का, इसको बैंड कहते हैं कॉमन लैंग्वेज में। तो ये सब अगर ये बैंड दिख रहा है तो समझ लीजिए आपका पीसीआर सक्सेसफुल रहा। किसी में कम है, जैसे कि इसमें बहुत कम है, इसमें बहुत कम है, किसी में बहुत ज्यादा है। तो अगर बैंड हल्का दिख रहा है तो समझ लीजिए डीएनए कम है, और बहुत इंटेंस है तो समझ लीजिए डीएनए क्वांटिटी ज्यादा है। As I've said in this slide, a successful reaction will display this band, a failure will lack a band. अगर कोई बैंड नहीं दिख रहा है या कुछ, तो समझ लीजिए आपका पीसीआर रिएक्शन फेल हो गया, तो उस सैंपल को हटा दीजिए, अगले सैंपल पे काम कीजिए। तो जब आपका ये हो जाता है उसके बाद आप क्या करते हैं, इसकी सीक्वेंसिंग की जाती है। तो इस सैंपल को डीएनए सीक्वेंसिंग के लिए भेजा जाता है और डीएनए सीक्वेंसर से इसका डीएनए सीक्वेंस जनरेट होगा, उससे से जाए। तो एक इंटरनेशनल लेवल पे एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट आज भी चल रहा है जिसको इंटरनेशनल बारकोड जो इज बीइंग रन फ्रॉम द सेम बायोडायवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ ओंटारियो। इस प्रोजेक्ट का गोल है कि 5 मिलियन बारकोड जनरेट करने हैं, 5 मिलियन बारकोड रिप्रेजेंटिंग 5 लाख स्पीशीज, 5 मिलियन बारकोड फॉर 500,000 स्पीशीज। के समय पे करंटली 2 मिलियन बारकोड्स पे किए जा चुके हैं और 3,000 स्पीशीज इन द डेटाबेस। सो एक जो डेटाबेस बना है बारकोड ऑफ लाइफ, इसमें इतना डीएनए बारकोड्स जनरेट किए जा चुके हैं फॉर 3 लाख स्पीशीज। देयर इज एन ह्यूज अपॉर्चुनिटी टू कंट्रीब्यूट टुवर्ड्स ग्लोबल इनिशिएटिव फॉर बारकोड ऑफ लाइफ। अभी का लेटेस्ट स्टेटस is currently 0.9 million DNA barcode sequences for 5,45,000 species have been done, but goal hai, so ye purana data hai, to unka goal tha ki 2020 they were supposed to reach 10 lakh species in their project. ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं ये टीवी टावर है ओंटारियो में, और इस टावर पे जो डिस्प्ले किया गया है, ये जो लाइट देख रहे हैं, दीस लाइट्स आर नथिंग बट डीएनए बारकोड्स ऑफ एन एनिमल कॉल्ड बीवर। इस माइलस्टोन को अचीव करने पर उन्होंने इसको उसको हॉनर करने के लिए बीवर का डीएनए बारकोड इस पे डिस्प्ले किया था यूजिंग लाइट्स। तो दिस इज द a screenshot of the database called Barcode of Life. It is also referred to as BOLD. इस प्रोजेक्ट में ऐसा नहीं है कि सिर्फ साइंटिस्ट ही कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, इस प्रोजेक्ट में कॉमन सिटीजन भी इसमें पार्टिसिपेट करके इसमें कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। वो सिर्फ सैंपल्स उनको भेज देते हैं तो वो उन सैंपल से डीएनए एक्सट्रैक्ट करके बारकोड जनरेट करके अपने डेटाबेस में अपलोड कर देते हैं। अब आपको सैंपल्स कहाँ से मिल सकते हैं? जैसे लोकल मार्केट में जाइए, मार्केट में आपको बहुत सी चीजें नई नई दिखेंगी। आपको कोई नया पत्ता दिख गया, कुछ अजीब सा दिख रहा है, कोई वीड दिख गया, कोई किसी पत्ते पे कोई कुछ अच्छा दिखने वाला, कुछ ही एनिमल के एग्स दिख गए, कुछ कैटरपिलर दिख गए, कुछ लार्वे दिख गए। तो ये सब पोटेंशियल सैंपल्स हैं विच कैन बी यूज फॉर डीएनए बारकोडिंग। सो ऐसा नहीं है कि सिर्फ साइंटिस्ट, कॉमन मैन भी पार्टिसिपेट कर सकता है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली स्टूडेंट्स। अब इस काम को अचीव करने के लिए
कुछ कंपोनेंट्स मिलते हैं वो किट के फॉर्मेट में मिलते हैं, तो कुछ किट्स मार्केट में मिल जाती हैं जो कंपनीज सेल करती हैं रिसर्च पर्पस के लिए, विच आर कॉल्ड डीएनए बारकोडिंग किट्स। ये पूरे काम को स्टेप वन से लेके स्टेप लास्ट तक इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए आपको जो जो कंपोनेंट्स चाहिए सब एक छोटे से डब्बे में रखे मिल जाएंगे। तो ये सारे काम आपको करवा देंगे, डीएनए एक्सट्रैक्शन करवा देंगे, पीसीआर करवा देंगे, सीक्वेंस करके फाइनली बारकोड जनरेट कर देते। इस पिक्चर में आपको जो दिख रहा है ये सिंपल वर्कफ्लो है। इसमें काम कैसे करेंगे, हमारे पास सैंपल्स होंगे, वो सैंपल हमारे कुछ भी हो सकते हैं, जैसे मैंने पिछले स्लाइड्स में बताया था कि होल ऑर्गेनिज्म हो, ऑर्गेनिज्म का एक छोटा सा कोई टुकड़ा हो, जैसे उसका सिर मिल जाए, किसी का पैर मिल जाए, या मार्केट से निकाले कुछ बायोलॉजिकल सैंपल्स हो, जैसे एक पीस मिल जाए या आपको बीट के पीसेस मिल जाए, उन सभी से इन सभी सैंपल से आप डीएनए निकालेंगे, उस डीएनए को इस मशीन में एम्प्लीफाई करेंगे, इलेक्ट्रोफोरेसिस करके कंफर्म करेंगे, सीक्वेंस करके रखेंगे ताकि आगे कैसे किया जाए। अब डीएनए एक्सट्रैक्शन जनरल ने कह दिया कि डीएनए एक्सट्रैक्ट करेंगे। अब डीएनए को एक्सट्रैक्ट करने के लिए कुछ प्रोसीजर्स होते हैं, उन प्रोसीजर्स को हम डिस्कस करेंगे सबसिक्वेंट स्लाइड्स में। तो किसी सैंपल से डीएनए निकालने के लिए एक छोटा सा बिट, टाइनी बिट, लेट अस से 5 मिलीग्राम 2 मिलीग्राम टिश्यू भी आपके पास या वो सफिशिएंट होता है डीएनए निकालने के लिए। अगर आपके पास टिश्यू सैंपल नहीं है और किसी माइक्रोस्कोपिक इंसेक्ट पे आप करना चाह रहे हैं डीएनए बारकोडिंग, तो वैसे सिचुएशन में आप पूरे एनिमल को लेके डीएनए एक्सट्रैक्शन भी यूज कर सकते हैं। तो इस एक्सट्रैक्शन प्रोसेस में बहुत से स्टेप्स आते हैं और इसकी प्यूरिफिकेशन के लिए स्पिन कॉलम्स यूज किए जाते हैं, विच आर यूज टू प्यूरिफाई डीएनए। इस कॉलम से प्योर डीएनए आपको एंड में मिल जाएगी। अब इस प्रोसेस को कैसे एग्जीक्यूट करेंगे, आपके जब आपके पास डीएनए मिल गई तो अगला स्टेप होगा पीसीआर के लिए। जब जो डीएनए आपने निकाली है उस डीएनए में पीसीआर के रिएजेंट्स डाल दिए जाएंगे, उन रिएजेंट्स को मिक्स करके इस मशीन में रख दिया जाएगा। इस मशीन में रखते ही पीसीआर कंप्लीट होने के बाद इलेक्ट्रोफोरेसिस में चेक करेंगे, उसको देखेंगे कि ट्रांसिल्यूमिनेटर एक छोटा सा यूवी लाइट का बॉक्स होता है, उसके ऊपर आप अपने एग्रोस जेल को रख के डीएनए को देख सकते हैं। देखने के बाद जब आपका कंफर्म हो जाएगा तो फिर आप उसको सीक्वेंसिंग के लिए लेके जाते हैं। आप कुछ कंपनीज ऐसी भी हैं कि आपके पास सीक्वेंसर नहीं है तो आप डीएनए सैंपल भेज दीजिए, वो उसका सीक्वेंस जनरेट करके आपको फाइल ईमेल कर देते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में यू कैन शिप द पीसीआर प्रोडक्ट्स टू सीक्वेंसिंग फैसिलिटी और वो लोग डीएनए सीक्वेंस जनरेट करके आपको बाद में भेज देते हैं जिसको आप एनालाइज कर सकते हैं। ये सिंपल स्टेप्स हैं फॉर डीएनए एक्सट्रैक्शन। ये पहला स्टेप होता है लाइसिस, यानी किसी भी टिश्यू से निकालने के लिए उस टिश्यू को ब्रेक करना पड़ेगा, लाइसिस यानी ब्रेकिंग। सो यू विल हैव टू डिसरप्ट द सेलुलर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, लाइसिस स्टेप्स में ये सब डिस्टर्ब हो जाएंगे। उसमें लाइसिस स्टेप को अचीव करने के लिए एक लाइसिस सॉल्यूशन डाला जाता है, फिर लाइसिस सॉल्यूशन डाल के उसको 55 डिग्री पे रख दिया जाता है ताकि सैंपल्स अच्छे से लाइसिस हो जाए और डीएनए रिलीज हो जाए। अब इस लाइसिस स्टेप में क्या होता है, देखिए आपके कंप्लीट सेल्स हैं, जब आपने लाइसिस के लिए डाला तो माइटोकॉन्ड्रिया रप्चर हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया रप्चर होने के बाद डीएनए रिलीज हो गया। जब आपने उसको हीटिंग की 55 डिग्री पे तो ये डीएनए फ्रीली रिलीज होके निकल गया। अब लाइसिस सॉल्यूशन यूजुअली अल्कलाइन होता है, तो उस अल्कलिनिटी को न्यूट्रलाइज करने के लिए एक रिएजेंट डाला जाता है और सॉल्यूशन को न्यूट्रलाइज करके आगे प्रोसीड कर लिया जाता है। तो फिर जो कॉलम की मैं बात कर रहा था कि डीएनए एक्सट्रैक्शन के लिए कॉलम यूज होता है जिसको स्पिन कॉलम कहते हैं, उस स्पिन कॉलम के अंदर एक सिलिका बेस्ड मैट्रिक्स रहता है। इस मैट्रिक्स से डीएनए बाइंड कर जाता है। इस मैट्रिक्स से बाइंड करने के बाद हम उस मैट्रिक्स को वॉश कर लेते हैं। इस मैट्रिक्स से डीएनए इतना स्ट्रांगली बाइंड करता है कि आप जब उसको वॉश करेंगे तो डीएनए वहीं की वहीं चिपका रहेगा, सिर्फ डीएनए के जो वेस्ट मटेरियल है, बाकी चीजें जो आपको जरूरत नहीं है जैसे प्रोटीन्स हैं और लिपिड्स हैं, वो सारे कॉम्पोनेंट्स वॉश हो जाएंगे। फाइनली जो डीएनए उस मैट्रिक्स से या सिलिका जेल बेस्ड मैट्रिक्स से जो चिपका था उसको एल्यूट करने के लिए एक लो आयोनिक स्ट्रेंथ बफर डाल दिया जाता है और समटाइम्स इवन वाटर उसमें डाल देंगे, तो डीएनए जो चिपका था सिलिका मैट्रिक्स से
वो छूट के आपके ट्यूब में आ जाएगा। तो ये सारे स्टेप्स थे डीएनए एक्सट्रैक्शन के। फाइनली जब आपका डीएनए एक्सट्रैक्ट हो जाएगा तब आप उसका करेंगे, उसका पीसीआर एम्पलीफिकेशन करेंगे। हम एनिमल एग्जांपल्स को लेके चल रहे हैं, इसलिए पीसीआर एम्पलीफिकेशन फॉर द जीन को आई। डीएनए हमने एक्सट्रैक्ट किया था उसका, उसको हमने एग्रो जेल पे देख लिया, अगर अच्छा खासा डीएनए था तो उसको हमने सीक्वेंसिंग भेज दिया। अब पीसीआर रिएक्शंस में आप कैसे करेंगे, उसमें क्या क्या कंपोनेंट रहेगा, उसमें अगर आप लोगों को थोड़ा बहुत याद हो, उसमें एक टेम्पलेट डीएनए एम्प्लीफिकेशन प्राइमर डाले जाते हैं, न्यूक्लियोटाइड्स डाली जाती हैं, टैक पॉलीमरेज रहता है, मैग्नीशियम क्लोराइड रहता है, ये सारे कॉम्पाउंड को मिक्स करके आप एक मशीन में रख देंगे तो एम्पलीफाई हो जाएगा। अब सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि भाई इसमें जो कॉम्पोनेंट प्राइमर को डिजाइड करने पड़ते हैं, आपको डिजाइन करने पड़ते हैं। इसको डिजाइन करने के लिए एक टेक्निक है जिसमें प्राइमर बनाते हैं, वो उन प्राइमर्स को कहते हैं डीजेनरेट प्राइमर्स। डीजेनरेट प्राइमर्स उनको कहते हैं जो एक सेल प्राइमर से आप मल्टीपल जीनसेस को या मल्टीपल स्पीशीज को की डीएनए को आप एम्पलीफाई कर सकते हैं। तो डीजेनरेट प्राइमर बनाना इज सेफ फॉर जनरेटिंग डीएनए बारकोड, क्योंकि हर स्पीशीज के लिए एक एक प्राइमर नहीं बना के रखें। जैसे फिश के लिए कॉमन प्राइमर बना लिया, जैसे ये है, इसमें मल्टीपल फिशेस के डीएनए सीक्वेंस के अकॉर्डिंगली एक कंसेंसस सीक्वेंस का प्राइमर बनाया था, इसको डीजेनरेट प्राइमर कहते हैं। अब बारकोडिंग प्राइमर में कुछ कुछ खास कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए। जैसे बारकोडिंग प्राइमर में एक जिसको ओवरहैंग कहते हैं हम डीएनए लैंग्वेज में, हर प्राइमर में एक छोटा सा ओवरहैंग रहेगा, इसको दिस ओवरहैंग इज द डीएनए सीक्वेंस ऑफ एक बैक्टीरिया फाज है, उस फाज का नाम है M13। M13 का एक सीक्वेंस इसमें अटैच कर दिया जाता है जो बाद में सीक्वेंसिंग में यूज होता है। तो फाइनली जब आपका प्राइमर बन गया, आप पीसीआर करेंगे, इवेंचुअली आपका एम्प्लिकॉन ऐसे दिखेगा। तो आपके दोनों जो रीजन आप एम्पलीफाई कर रहे थे को आई जीन का, और उसके 3' एंड में एक बैक्टीरियोफाज का रिवर्स प्राइमर है वो अटैच्ड है, और उसके 5' एंड में M13 का दूसरा टेल अटैच्ड है जो कि फॉरवर्ड प्राइमर है। आप इस अचीव करने के लिए आप जिस मशीन में रखते हैं उस मशीन में क्या होता है, देखिए इस मशीन में पीसीआर के जो 3 इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं उनको अकम्प्लीट किया जाता है। पहला स्टेप होता है डीएनए डीनेचुरेशन, नेक्स्ट स्टेप होता है एनीलिंग, और सबसे लास्ट स्टेप होता है विच इज एक्सटेंडिंग द प्राइमर्स विच इज डन बाय एन एंजाइम कॉल्ड टैक पॉलीमरेज, जो हम प्राइमर पीसीआर में डाल चुके होते हैं। ये तीनों हीटिंग कूलिंग स्टेप्स इस मशीन के अंदर अकम्प्लीट है। तो जब आपका ये पीसीआर में हो जाता है होने बाद, सेल्स को आप इलेक्ट्रोफोरेसिस करते हैं। इलेक्ट्रोफोरेसिस करते समय सैंपल को देखने के लिए डिफरेंट कंपोनेंट्स यूज किए जाते हैं। कुछ एजेंट्स हैं, मोस्ट कॉमनली यूज्ड एजेंट है इथिडियम ब्रोमाइड। आप लोग अच्छे से जानते होंगे कि इथिडियम ब्रोमाइड से डीएनए को कैसे विजुलाइज किया जाता है। इथिडियम ब्रोमाइड डबल स्टैंडर्ड डीएनए के अंदर इंटरकलेट कर जाएगा, इंटरकलेट करके वहीं बैठे रहेगा, तो जब आप यूवी लाइट पे उसको एक्सपोज करेंगे तो वो इथिडियम ब्रोमाइड फ्लोरेस करेगा जहां जहां इंटरकलेट किया हुआ होगा वहां पे। कुछ विजिबल आप बिना यूवी लाइट के देख सकते हैं, कुछ स्टेन्स आती हैं जो डीएनए स्टेन्स हैं, कुछ ऐसी हैं जो इथिडियम ब्रोमाइड बहुत ही टॉक्सिक स्टेन होता है, वो बहुत स्ट्रॉन्ग म्यूटाजन है, पर कुछ नॉक्सिक केमिकल्स भी हैं जिनसे डीएनए को देखा जा सकता है जो आजकल मार्केट में अवेलेबल है। तो ये जो इनको देखने के लिए जो मशीन यूज करते हैं उसको ट्रांस इलिमिनेटर कहते हैं इस डिवाइस को। इसके अंदर यूवी बल्ब रहते हैं जहां से यूवी लाइट पैदा होती है। अब जब आपका पीसीआर सही से हो गया है तो आप सीक्वेंस करेंगे। सीक्वेंस करने के लिए हमने कहा था फॉरवर्ड और रिवर्स जो प्राइमर के में प्राइमर में एक टेल अटैच रहता है, M13 बैक्टीरियोफाज का एक डीएनए सीक्वेंस है जो इसमें अटैच्ड है, तो उसको
एज ए प्राइमर करके डीएनए को सीक्वेंस कर सकते हैं। ये M13 का सीक्वेंस इसीलिए और इसमें अटैच किया जाता है ताकि आपका रीजन ऑफ इंटरेस्ट है वो मिस ना हो जाए। जब आपका सीक्वेंसिंग प्राइमर ऐसे मूव करेगा सीक्वेंस जनरेट करते हुए तो आपका जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो कहीं भी मिस आउट नहीं हो जाए। इसके कारण इसीलिए ये M13 का जो सीक्वेंस है फॉरवर्ड और रिवर्स प्राइमर में अटैच किया जाता है। फाइनली जब आप सीक्वेंस होगी सीक्वेंस ले जा एक डेटाबेस है विच इज कॉल्ड बोल्ड बोल्ड एंड इसमें एक ऑप्शन मिलता है स्टूडेंट डेटा पोर्टल पर्टिकुलरली फॉर स्टूडेंट्स। हमने इस प्रेजेंटेशन में रखा इसलिए कि क्योंकि ज्यादातर जो लिसनर्स हैं वो स्टूडेंट्स हैं तो स्टूडेंट्स कैन यूज दिस पोर्टल सबमिट देयर डेटा एंड यूज द डेटा टू आइडेंटिफाई द स्पीशीज। बट ऑल्दो इंडिया में कॉलेज लेवल में सब कुछ पॉसिबल नहीं हो पाता डीएनए एक्सट्रैक्ट करना सीक्वेंस करना बट इंटेंशन यही है कि स्टूडेंट्स और जो स्कूल किड्स कॉलेज किड्स इसमें पार्टिसिपेट करें इस प्रोजेक्ट में और की बायोडाइवर्सिटी डॉक्यूमेंट करने में हेल्प करें यही इस प्रोजेक्ट का इंटेंशन है। तो स्टूडेंट डेटा जो पोर्टल है इसको एक्सेस करने के लिए आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा। इस अकाउंट बनाने के लिए आपको सारी डिटेल्स फीड करेंगे अपनी और फाइनली जब आपका जो डिटेल्स फीड कर देंगे तो इसमें आपको दो ईमेल आएंगी उन ईमेल में आपकी रजिस्ट्रेशन की रहेगी। तो इस पोर्टल में कुछ कोर्सेस भी रहते हैं इसको यूज करने की ट्रेनिंग दी जाती है आप ले सकते हैं और इसको यूज करना चालू कर सकते हैं। तो ये पोर्टल का एक स्क्रीनशॉट है जो दिख रहा है जब आप अपना डेटा सबमिट करेंगे तो आपके एक अकाउंट में ये सब कुछ दिखेगा। तो आपने जो प्रोजेक्ट बनाया उसको बनाने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड ट्रेसेस। इस ऑप्शन के जरिए आप डीएनए सीक को यहाँ अपलोड कर सकते हैं। सीक्वेंस आपने अपलोड किया उसमें कहेंगे कि आपने प्राइमर कौन सा यूज किया था एम्प्लीफाई करने के लिए और इस फाइल मेंशन कर देंगे सीक्वेंस के लिए क्या प्राइमर यूज किया था। दो तरह के प्राइमर की जानकारी देनी पड़ेगी पीआर का प्राइमर और सीक्वेंसिंग का प्राइमर। जब इतनी जानकारी दे देंगे तो ये डेटा करेगा आप इसमें एडिट करेगा तो ट्रिम करके फाइनली उन फाइल्स को ट्रेस करेगा ट्रेस करके उन आपको दिखाएगा कि ये रहा आपका सीक्वेंस जो आप फाइल अप की थी उसका डीएनए सीक्वेंस आपको दिखाएगा। फिर उसकी क्वालिटी चेक करेगा ये बोर्ड। क्वालिटी चेक करने के बाद आपको इस सीक्वेंस की क्या आपने जो सीक्वेंस डेटा दिया था वो डेटा यूजफुल है कि नहीं है वो सीक्वेंस में प्रॉपर सीक्वेंसिंग हुई है कि एरर आए हैं क्या है वो सब कुछ देख के ये क्वालिटी चेक करके आगे बढ़ाए। फाइनली जब आप सीक्वेंस उसमें ऐड कर देंगे तो उस सीक्वेंस से ये कॉन्टेक्स्ट जनरेट करेगा यानी ट्रिमिंग कर लेगा जो प्राइमर का जो सीक्वेंस था वो करके एक कॉन्टेक्स्ट जनरेट देगा। उस कॉन्टेक्स्ट पे ये प्राइमर सीक्वेंस वगैरह जो उसको दिख रहे हैं उन सबको ट्रिम कर दिया जाएगा एंड फाइनली रन कंटामिनेंट चेक एंड सबमिट द कॉन्टेक्ट। आपने जब जो प्राइमर थे प्राइमर सीक्वेंस ट्रिम कर दिए उसमें कोई कंटामिनेटिंग सीक्वेंस नहीं बचा है उसके बाद इसको डेटाबेस में रन करने के लिए दे दिया जाएगा। फाइनली जब डेटाबेस में रन होने के बाद आपके सामने ये मिलेगा आपका सबमिटेड सीक्वेंस आपने जो भी सीक्वेंस दिया था जिसकी क्वालिटी कंट्रोल हुई थी और डीएनए बारकोड यहाँ पे। अब इसके साथ में आप क्या करेंगे जैसे हम पहले एक स्लाइड में हमने बताया कि एनालिसिस से पहले क्या स्टेप्स हमको करने होते हैं हम सैंपल कहाँ से लिया वो जानकारी फीड करेंगे। अगर कोई एनिमल हमने कलेक्ट किया था तो उस एनिमल के फोटोग्राफ्स यहाँ फीड करेंगे ये सारा डेटा बनके आ जाए और उसके बाद जब कोई इसको सर्च करेगा तो सर्च करने पर उसको इसकी इंफॉर्मेशन ऐसे मिल जाएगी स्पीशी मैक्सिमम और उसकी वो स्पीशीज की वो डेटाबेस आइडेंटिफाई करके दे देगा आपको जैसे ही आप क्वेरी करना शुरू करें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डीएनए बारकोडिंग के कहां कहां पोटेंशियल एप्लीकेशंस हो सकते हैं
एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये है कि आजकल जो एडल्टिंग चल रहा है, एडल्टिंग डिटेक्ट करने के लिए आप डीएनए बारकोडिंग यूज कर सकते हैं। जैसे आप कोई खाना खा रहे हैं तो उस रेस्टोरेंट ने कहा कि इसमें सैल्मन नहीं है, तो वो वाकई में सैल्मन था कि नहीं पता चले। यू कैन यूज सिंपल मेथड ऑफ डीएनए बारकोडिंग। आपके पास सैंपल रखा है तो आप उसको कर सकते हैं, उससे डीएनए करके पुराना किस स्पेसिमेन, जैसे आप कॉलेज के म्यूजियम में कुछ म्यूजियम स्पेसिमेंस रखे होंगे, अगर कहीं कोई दिक्कत हो रही है उनको आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, रेयर स्पीशीज को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। एक कॉन्सी हुई थी जिस आल्सो रेफर्ड टू एज स्किल, इसमें क्या हुआ था कि जो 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 फिश मीट थी, जो जो जिस फिश का नाम से वो लोग सेल कर रहे थे वो एक्चुअली था ही नहीं। मोस्टली उस सर्वे में ये पता चला था कि 23% ऑफ द फूड सैंपल्स वेर मिसलेबल्ड, इसको गेट नाम दिया गया था कि एक्चुअली कहीं किसी किसी जगह पे जिसको व्हाइट ट्यूना करके जो सेल कर रहे थे वो व्हाइट ट्यूना थी ही नहीं, वो किसी ने मछली को काटने के बाद नहीं कर पाएंगे आप कौन सी है, वो एक्चुअल में मुताबिक टैपिया जो इतनी सस्ती बिकती है मार्केट में उसको ट्यूना करके सेल कर रहे थे और लोगों को खिला रहे थे कि ये ट्यूना सूची है। एक ऐसी सिचुएशन यहाँ कैरिबियन कंट्रीज में था जहाँ स्पॉटेड गोट फिश को मेडिटेरियन रेड मलेट के नाम से भी उसको सेल कर दिया था मार्केट में। जो कॉमन है उनको थोड़ी पता है कौन सी स्पीशीज है, काटने के बाद तो पता ही नहीं चलेगा। कहीं कहीं जगहों पे व्हाइट बास है उसको सी बास के सेल एक्सपेंसिव एंड टेस्टियर फिश, उसको व्हाइट बास फिश को सील करके बेच दिया था। और फिश रो और फिश एग्स इज इंपॉर्टेंट डेलिकेसी इन कल्चर्स ऑफ यूरोप यूरोपियन कंट्रीज, वहां पे एक सस्ती सी मछली को व्हाइट फिश रो के बेच दिया गया। व्हाइट ट्यूना एंड मोज़ाम्बिक टैपिया बहुत कॉमन जो एडल्ट्रेशन है जो लोग करते हैं, जो सुशी गेट के नाम से भी आइडेंटिफाई। हेलो, आपकी आवाज अटक रही है सर। हेलो, अटक रही, चल कौन से इस मैं पिछले को अभी ठीक है, कट रही है सर आपकी आवाज। शांत रहो, हम इसकी एग्जांपल की बात कर रहे थे, ट्यूना की जो सूची उसमें मोज़ाम्बिक टिलापिया खिला दिया था, ये सारे कंट्रीब्यूशन से ये डीएनए बारकोडिंग से ही आइडेंटिफाई किए गए थे। ये जो लेटेस्ट सिचुएशन, लेटेस्ट क्या है, वन ऑफ द अर्लीस्ट सिचुएशंस इन यूरोप, यूरोप में हॉर्स की मीट को, घोड़े की मीट को मिक्स करके कर रहे थे कुछ लोग, उसको उस काउंटरफीट फर्जी मीट को आइडेंटिफाई किया गया था डीएनए बारकोडिंग से। और ट्यूना एक कॉमन फिश को ट्यूना करके सेल कर रहे थे उसको आइडेंटिफाई यूजिंग डीएनए बारकोडिंग। सो बिफोर आई कंक्लूड द प्रेजेंटेशन DNA barcoding in identifying species and biodiversity conservation, you can also use DNA barcoding in identification of DNA barcoding is very prominent being used forensic and not just species identification. Species identification, although is one of the major objectives of DNA barcoding, but ancillary subsequent methods are being developed to
use DNA barcode in other aspects of life as well, such as forensics. Most importantly, what for DNA barcoding, don't need whole animals. Even if you find egg, that is sufficient to isolate DNA. Even if you find a pupa, from the pupa you can